आप लोग मेरी प्यारी सी ये वाली डिजाइन देखो, जिसको तैयार करने से पहले ये बनाया, जिसके लिए शुरुआत में एक सफेद गोल कागज पर प्यारी सी घुमावदार सीधी लाइन खींचकर ऊपर की साइड बारीक और नीचे की साइड हल्की सी बड़ी वाली पत्तियां तैयार कर ली। फिर इसकी डिजाइन के लिए इसके सिरों पर येलो डॉट, जिनके बीच के अंदर ग्रीन वाला डॉट भी लगाना स्टार्ट कर दिया। इसके बाद गत्ते में चिपकाकर अलग से छोटे छोटे 5 आकृति वाले गोले बनाकर समसमाते हुए फूल की डिजाइन के अंदर बना डाला और सभी को एक एक करके इसकी लाइन में चारों ओर चिपकाना स्टार्ट कर दिया। और कुछ मिनटों के बाद बनकर तैयार हो चुका हमारा गजब का फूल। लेकिन इनको बनाने में काफी कम समय लगा, क्योंकि कागज को कुछ इस प्रकार से काटकर इनके सभी सिरों को मोड़ने के बाद एक नली तैयार करने के लिए कागज को इस प्रकार से मोड़कर ऊपर वाले सिरे से चिपकाकर चारों ओर से लपेटा। तब तक आपने सब्सक्राइब वाला बटन को आराम से दबा दिया होगा। इसीलिए मैंने बाद में 2 पत्तियां और काटकर बड़े प्यार के साथ चिपका के कर दिया आपका काम खत्म।